अस्सलाम वालेकुम गाइस, जैसे कि आप लोग देख रहे हैं आज हमारे पास एवरी गाड़ी आई है जिसमें मसला था। गाड़ी चल चल के झटके मार रही थी, तो इसका कहीं से गाड़ी वाले ने गेराइल वगैरह भी चेंज किया और भी बहुत सारे काम बता रहा था उन्होंने किया, लेकिन मसला हल नहीं हुआ। तो आज ये हमारे पास आई है, तो मैंने इसका ट्राई मारने के बाद देखा तो इसके प्लग खोले मैंने और ऑक्सीजन सेंसर खोले, दोनों ऊपर का और नीचे का, और कोयले वगैरह खोल के प्रॉपर तरीके से क्लीन करके ऑक्सीजन सेंसरों में काफ़ी कार्बन लगे हुए थे और काफ़ी टाइम से खुले भी नहीं थे, तो बहुत जाम खुले हैं इसका और कार्बन भी बहुत अच्छा खासा था। ये सारा बिल्कुल नासा स्प्रे से साफ़ करके हम लोगों ने प्रॉपर तरीके से इसकी फ़िटिंग करेंगे अभी। तो इंशाल्लाह अभी ये सारा फाइनल हमने क्लीन करके अभी फ़िटिंग शुरू कर दिया है, और ये फ़िटिंग के साथ साथ हम आपको बता भी देंगे कि इसमें तीन प्लग लगे हुए थे और 2 ऑक्सीजन सेंसर हैं, और बाकी इसका थ्रोटल सेंसर, एयर फ्लो सेंसर भी हम आपको साफ़ करके दिखा देंगे। तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि ये हमारा मसला इन्हीं चीज़ों से ही हल हो जाएगा, क्योंकि ज़्यादातर इनमें फ़ॉल्ट आता है कोयलों का, इग्निशन कोयलों का आता है, और ऑक्सीजन सेंसर भी अगर साफ़ नहीं होंगे तब भी मसला करेगा। तो बाकी आप लोगों से एक शिकायत है, हमारा चैनल को ना लाइक करते हो ना सब्सक्राइब करते हो, तो आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, हमारा पेज आगा ऑटोमोटिव को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और फॉलो भी कर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।